फाइनल कंप्लीट हो गया। ये डेज कंडीशन पे था, ऑफ था, बिल्कुल ऑन नहीं हो रहा था। अभी ऑन हो रहा है, हम ऑन करके दिखाएंगे इसे। ये इसकी बैटरी हम लगा रहे हैं, इसके अंदर सटा रहे हैं, थोड़ा बताते हैं। इसका बैटरी इसमें लग गया। अब इसे ऑन करेंगे हम। देखिए ड्रोन ऑन हो गया। गिम्बल भी देखो वर्क करने लगा, मूवमेंट लिया गिम्बल ने। फाइनली कंप्लीट हो गया। अब इसे हम पैक करते हैं। पैक करने के बाद कस्टमर को हैंड ओवर करेंगे। ठीक है। जिस किसी भाई को अपना मिनी 4 प्रो, मिनी 3 प्रो, एयर 3 एस सेंसर वगैरह सारा सॉल्यूशन मिलेगा अपने पास। एयर टू एस की बैटरियाँ भी रिपेयर होती हैं। जैसे ये बैटरी रिपेयर चल रही है हमारी, अभी ये बैटरी रिपेयर चल रही है और 2 बैटरी हमने रिपेयर कर दी हैं। इसका वीडियो हम अपने वीडियो में, अगली वीडियो में दिखाएंगे आपको।